तो गाइस, तो मैं फिर आ गई हूँ एक नए वीडियो के साथ। ये मैंने मीशो से मंगाया है ये ब्लू और वाइट प्रिंट की कुर्ती, जो कि दिखने में तो बहुत ही प्यारा है यार। मैंने सोचा भी नहीं था कि इतने कम प्राइस में इतना अच्छा कुर्ती आ जाएगा। इसको पहनने के बाद ना एकदम आपको क्लासिक सा लुक मिलने वाला है। अगर आप जॉब वाले हो या फिर हाउसवाइफ हो यार, एकदम पहन के आप इसको कहीं भी जा सकते हो। ये बहुत ही प्यारा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। अगर आपको बाय करना है तो जल्दी जल्दी जाओ मीशो से ऑर्डर करो यार। इतने कम प्राइस में इतना अच्छा लुक मुझे तो नहीं लगता कि कहीं और मिलेगा। जल्दी से जाओ, इसको बाय करो और मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करो। टेक केयर, बाय बाय।